तो गाइस ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड एक 60,000 रुपीज का गेमिंग एंड एडिटिंग पीसी बिल्ड है। सो कुछ इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? फर्स्टली आप लोग हमारे इधर से कोई भी गेमिंग पीसी सेटअप करोगे तो आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो और एक 2.0 स्पीकर फ्री मिलेगा। इसमें प्रोसेसर है इंटेल का i5 का 14400F प्रोसेसर है, गीगाबाइट का B760 MD2H मदरबोर्ड है, DDR5 रैम सपोर्टेड, 16GB की 5200 मेगाहर्ट्ज की T-Force की रैम आएगी लाइफ टाइम वारंटी के साथ, क्रूशियल की 500GB की NVMe SSD आएगी, RX 650 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड एंटी स्पोर्ट्स का पावर सप्लाई आएगा, कलरफुल का RTX 4060 ग्राफिक आएगा 8GB VRAM के साथ, 5 RGB फैन वाला आइस मास्टर का कैबिनेट आएगा। ये कंप्लीट सेटअप आपको जाएगा 60,000 का। तो गाइस अगर कोई कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप आज डिजिटल लैंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। खुश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।